હાય ગાઈસ, હેલો. આપણે સ્કોર્પિયોના દીવાના નહીં, આપણે જોન ડીયર ट्रैक्टરના દીવાના છીએ. अभी कर लेते हैं जॉन डियर, वो भी 4 व्हील. अभी नया अपडेट आया है. 50-75 जॉन डियर. कैसा लोगे? काफी जो भी सेट भी ले लेते बहुत है यार. बहुत दिखना पड़ेगा कि इंडियन भी आगे से ऊंचा हो जाए. गाइस, जो भी वीडियो देख रहे हैं वो सब्सक्राइब कीजिए प्लीज. सब्सक्राइब और लाइक कीजिए. गाड़ी ठोक की है हमने, थोड़ा सा रिवर्स करना पड़ेगा ट्रैक्टर. जाना है कितने घूमने के लिए. हाँ हाँ, क्या है बात है, स्टंट स्टंट हुआ है. अभी हमको जाना है वहां पे, खेत है ने, खेत को. में आएगा रेलवे फाटक. रेलवे फाटक में क्या है, में ट्रेन चलती है इसलिए ऊंचा बनाया होता है. यहाँ पे ट्रेन तो निकलेगा नहीं यहाँ पे से.
देख के निकालना पड़ेगा, बहुत माइंड चाहिए। फिर स्टार्ट कर देता है। मुझे तो निकालना पड़ेगा। देखा नहीं, ये फंस गया नहीं तो नहीं निकलेगा। तो फोर व्हील ट्रैक्टर तो भी नहीं निकल पाता, बहुत टाइम लगता है यहाँ पे निकालने में। तो पलटी खा जाएगा नहीं, फंस जाएंगे हम। तो यहाँ पे आएगा भी नहीं निकालने के लिए। आ गए ऊपर चला गए। थोड़ा भी इसमें निकलेगा। निकल गया, निकल गया, फिर निकल गया। तो सामने कौन आया? ये अभी कोई बात नहीं। और डिस्ट्रैक्ट कीजिए प्लीज, लाइक डिस्ट्रैक्ट कीजिए। डालने का है, निकल गया, निकल जाएगा। Chắc mình đang đi điểm. Ini kan चिट का सवाल बड़ा देखते हैं भी नहीं निकलता। सब्सक्राइब कीजिए प्लीज, सपोर्ट।
एक निकाल देंगे। चलो इधर और गई नीचे घूमना पड़ेगा। लेकिन तो जैसे कि बोला मुझे इतना तो कुछ नहीं ये क्या करेंगे क्या वो ये दुनिया का ही इसको परेशान करते हैं। इतना काम तो उनको है। बहुत आगे बढ़े
क्या होता है, एक तो बात नहीं होती है। एक तो आगे से निकलने का है, किसी को आगे निकलना है, घर से नहीं, इस बात को हम नहीं निकलेंगे। अब क्या दूसरी बात, दूसरी बात नहीं निकलेंगे। सब्सक्राइब कीजिए, मुझे प्लीज बात नहीं, मैं बहुत मना रहा हूँ ट्रैक्टर का, गेम का, सपोर्ट कीजिए प्लीज। अभी तो निकल जाएगा, नहीं निकलेगा अपना हो जाएगा बहुत। निकल गया, निकल गया, निकल गया, निकल गया, फिर निकल गया बाजू वंडी है, मार दिया। किसी ने सब्सक्राइब कीजिए प्लीज, कितना घुमा रहा है गोल गोल, कितना घुमा रहा है। चलो बाय, हम मिलते हैं अगले व्लॉग में, बाय गाइस।